लेकिन यह अगली गलती और भी बुरी है। यदि आप कुत्ते की जरूरतों को नजरअंदाज करते हैं, उनकी प्राकृतिक जरूरतों को नजरअंदाज करते हैं, तो आपका कुत्ता इससे नफरत करेगा और आप इस पर उनकी प्रतिक्रिया से नफरत करेंगे। संतुष्ट महसूस करने के लिए कुत्तों को चबाने की गंध महसूस करना और इधर उधर दौड़ना जैसी चीजें करने की जरूरत होती है। अगर वे संतुष्ट नहीं होते हैं तो उनकी ऊर्जा अक्सर अनवांटेड व्यवहार में बदल जाती है, जैसे कि भौंकना, जूते चबाना या ध्यान आकर्षित करने के लिए एक्टिंग करना। आपके पपी को यह पसंद आएगा यदि आप उनकी जरूरतों पर विचार करें और उन पर डेली काम करें, और यदि आप ऐसा नहीं करेंगे तो उन्हें यह पसंद नहीं आएगा।